बैक में पेन बढ़ा था ना, नेक में तो नहीं होता ना? नहीं, बिल्कुल नहीं। एक लंबा सांस लेना है। मुझे सुनाई देना चाहिए ना। सांस छोड़िए। दोबारा छोड़िए। उल्टा बैठ जाएगा। यहाँ पेन बढ़ा था ना, बॉडी को रिलैक्स छोड़ देंगे, एकदम लूज। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज। ओके, दोबारा लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ओके, दोबारा सांस छोड़ेंगे। ओके, वन साइड टर्न हो जाएंगे मेरी तरफ। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज रखेंगे बॉडी को, लूज। ओके, इस तरह। एक मिनट मैं बता रहा हूँ। इधर इधर नीचे हाथ को लूज, इसको तो पता है ना। एक लंबा सांस लेंगे, लूज। सांस लेके छोड़ना है। ये पैर लूज रखिए, लूज। एक और लंबा सा, लूज। ओके, बस लूज छोड़ देंगे। आज तो इक्वल है आपका, देखिए, देखेंगे इधर, आज तो इक्वल है दोनों। लूज छोड़ देंगे, लेग को लूज छोड़ देंगे। बैठ जाएंगे मैडम। बैठ से ज़्यादा तो नहीं लगेगा। नहीं, आइसिंग की होती तो वो भी नहीं। एडजस्टमेंट के बाद थोड़ा पेन बढ़ता है 1-2 दिन के लिए। मेरे को तो बैक पेन था ही नहीं बिल्कुल, लेकिन बहुत पेन है। अभी कल किया मैं तो डर गई थी कि ये था ही नहीं, मैं आ गया फिर से ऐसा हो गया। खड़े हो जाएंगे, बॉडी को नॉर्मल रखेंगे। मेरे हाथ पे हाथ रखेंगे ऐसे, फिंगर्स लॉक, एल्बो क्लोज। यही खड़ा रहेंगे, थोड़ा एल्बो टाइट, यही खड़ा रहेंगे, बॉडी को मेरे साथ। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ठीक लग रहा है? हाँ, भी ठीक लग रहा है। एक मिनट में लूज छोड़ेंगे, लूज बॉडी को लूज। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। अब वॉक करेंगे। अभी ठीक लग रहा है आपको? हाँ, अभी ठीक लग रहा है। ठीक लग रहा है ना? हाँ, और भी 2-3 सेटिंग चाहिए आपको। नेक्स्ट टाइम जब मैं आऊँगा गुजरात तो आप आकर के मिल लेंगे, ठीक है? ओके। ये जो वीडियो मैंने अभी शूट किया है, इसे क्या यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हैं? तो इसलिए मैं प्रॉब्लम कोई नहीं है करोगे तो? नहीं कर सकता हूँ ना मैम? कर सकते हैं। ओके मैम, थैंक यू मैम। बाकी ट्रीटमेंट कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा लगा, पहले से ज़्यादा अभी करते हो तब तो बहुत बेटर लगता है। ओके मैम, थैंक यू मैम। नेक्स्ट टाइम हम लोग मिलते हैं। हाँ, ओके, थैंक यू।